हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अदिति। स्वागत है आपका अदिति's किचन में। आज मैं आपके लिए लेके आई हूं बहुत ही बेहतरीन काढ़ा। अगर आपके घर में छोटा बच्चा है और उसको कफ हो रखा है, छाती बिल्कुल जकड़ी हुई है क्योंकि मौसम चेंज होता है तो एकदम से बच्चे को कोल्ड हो जाता है, तो उसके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। और कोई केमिकल आपको यहाँ नहीं यूज़ करना है, बिल्कुल सेफ़ आयुर्वेदिक तरीके से है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगी, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। रेड कलर का बटन आपको दिखाई दे रहा है, इसे दबा दीजिए। उसके बाद साइड में एक छोटा सा बेल आइकन दिखाई देगा, इसे भी दबा दीजिए। इसी से आपको नई वीडियो की अपडेट मिलेगी। तो काढ़ा बनाना यहाँ शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे पैन में 1 गिलास दूध डाला है। दूध आप यहाँ पे भैंस या गाय का किसी का भी ले सकते हैं। अगर आपके पास देसी गाय का दूध है तो वो सबसे बेस्ट है। गैस मैंने ऑन कर दी है और यहाँ पे देख लेते हैं कौन कौन से मसाले हम यूज़ कर रहे हैं। तो ये मैंने एक दालचीनी की स्टिक ली है जो मैंने इसमें डाल दी है। 4 मैंने लौंग ली हैं यहाँ पे, ये भी मैंने इसमें डाल दी है। और इलायची जो है छील के मैं इसमें डालूंगी, इसका जो दाने हैं वो अलग करके मैं इसमें डालूंगी। इसके बाद मैं इसमें डालूंगी अदरक। तो ये मैंने यहाँ पे छोटा सा टुकड़ा लिया है, इसको अच्छे से कूट के मैं इसमें डाल दूंगी इस तरह से। अगर सर्दियों में तो आसानी से मिल जाता है अदरक, गर्मियां हैं तब आप यहाँ पे सौंठ डाल सकते हैं थोड़ी सी। और ये इलायची का जो छिलका था वो भी मैंने इसके अंदर डाल दिया। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी 1/4 टीस्पून काली मिर्च। मेरा जो बच्चा है वो छोटा है अभी काफ़ी, 2.25 साल का है, इसलिए मैं यहाँ पे 1/4 टीस्पून जो ये काली मिर्च डाल रही हूँ। अगर आप बड़े हैं तो यहाँ पे पूरा 1 चम्मच भर के डालिएगा। उसके बाद मैं इसमें डाल दूंगी हल्दी। हल्दी जो है ये बहुत ही अच्छी एक एंटीबायोटिक आप इसे बोल सकते हैं, बहुत ही बेहतरीन होती है हल्दी। अगर आप इसको दूध में लेते हैं तो आपको ज़्यादा फ़ायदा करेगा। अगर आप पानी में लेंगे तो भी आपको फ़ायदा करेगा, लेकिन ये काढ़ा दूध में ज़्यादा आपको फ़ायदा पहुंचाएगा। तो ये सारी चीज़ें मैंने इसमें डाल दी हैं। अगर आपके पास ये काली मिर्च का पाउडर नहीं है तो 10-12 काली मिर्च साबुत ही इसमें डाल दीजिएगा। और इसको इसी तरीके से लो फ्लेम पे चलाते हुए, इसी तरीके से काढ़ते हुए हम इसे पकाएंगे 8 से 10 मिनट। या ये कह लीजिए कि हमने 1 कप यहाँ पे 1 गिलास यहाँ पे दूध लिया था तो वो आधे से भी कम रह जाए, तकरीबन इतना हमें इसको पकाना है, वो भी लो फ्लेम पे। तो चलाते रहेंगे वरना ये बीच बीच में लग जाएगा, इसलिए साइडों से और नीचे से अच्छे से इसको चलाते हुए। यहाँ पे एक बार उबाल आ गया है, अब मैंने यहाँ पे फ्लेम बिल्कुल लो कर दिया है और लो पे ही अब मैं इसको पकाऊंगी पूरे को। तो यहाँ पे मैं आपको एक और बात बता देती हूँ कि बहुत सारे पेरेंट्स होते हैं कि केमिकल बच्चों को देना नहीं पसंद करते हैं, तो आप इस तरीके से काढ़ा बनाकर अपने बच्चों को दे सकते हैं। बहुत ही फ़ायदेमंद होता है ये। और मैं एक और बात यहाँ पे आपको बता देती हूँ कि बहुत सारे बच्चों का क्या होता है कि जैसे ही मौसम चेंज होता है तो उनको खांसी सर्दी एकदम हो जाती है और जो छाती है ना बच्चे की वो पूरी कफ से जकड़ लेती है। तो ये जो काढ़ा है इसका ये काम है कि आप इसको पिलाओगे बच्चे को दिन में 1 बार, वो भी रात को सोने से पहले, क्योंकि उसके बाद कुछ खाना नहीं होता, तो इसलिए आप रात को ही इसको पिलाएं। तो क्या होगा इससे कि बच्चे का जो कफ है जो छाती में जमा हुआ है वो अच्छे से उसको उखाड़ेगा और पॉटी के रास्ते से उसको बाहर कर देगा। तो बच्चे के लिए बहुत सेफ है। बच्चे को टेस्ट जो है इसका हो सकता है पसंद ना आए, तो आप इसमें 1 चम्मच शहद डाल सकते हैं या थोड़ा सा गुड़ भी डाल सकते हैं। अगर बड़े हैं तो आप ऐसे भी पी सकते हैं या शहद भी डाल सकते हैं। तो ये आप देखिए, इसको 8-10 मिनट हो चुके हैं और इसकी क्वांटिटी आप देख ही सकते हैं कि कितनी कम हो चुकी है। अब इसको छान लेंगे हम 1 कप में। ये लीजिए, तो तैयार है आपका एक बेहतरीन काढ़ा। आप इसको बना के पीजिए। सर्दी में आपको नहीं सर्दी हो रखी है फिर भी आप इसको हफ्ते में अगर 1 बार ले रहे हैं तो भी आप बचे रहेंगे सर्दी से। पूरी सर्दियों में आप कफ से बचे रहेंगे। और अगर आपको हो रखा है तो जरूर लीजिए, आपको इसका रिजल्ट बहुत ही बेहतरीन मिलेगा। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक का बटन दबा दीजिए। तो मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक या फिर रेसिपी के साथ। तब तक बाय बाय।